हाँ, क्या करेगा? हाँ, क्या कर? हाँ जी, मिठू रोटी खाएगा। फैंस उमड़ के आज आए हैं दिल्ली के मैदान में। फजल ने बिस्टो को आउट किया और यहाँ अच्छा मिठू फील्डिंग भी करी टीम के लिए। ताली रोटी बजाते खा रहा हुए है। रशीद खान हैं? स्टंप पे अटैक करना होगा स्टंप। और ये उसके बाद कैफू 15 ओवर के मिठू क्या बाद खा रहा है? 52 नजदीकी आ गया है जीत हैं? की स्टेबिलिटी की जब आप। हाँ जी, रोटी खाऊंगा। नहीं। हाँ जी, रोटी। हाँ जी, हाँ जी। नहीं, मैं रोटी नहीं दूंगी मिठू को। चाय चाय पीनी है। मिठू ग्रीन टी पीता है। ये लो पियो, पियो। हमारा मिठू चाय का शौकीन है ना मिठू? मिठू चाय पिएगा ना? हाँ जी, रोटी तो खाएगा ना मिठू? चाय पी ले। हाँ जी, किसकी पिट्टी करूंगा?